بسم الله الرحمن الرحيم اياك نعبد واياك نستعين میں اپنے جو پاکستان کے مستقبل ہمارے نوجوان ہماری اسٹوڈنٹس ہمارے پولیٹیکل لوگ جو یہاں بیٹھے ہیں بریگیڈیئر صاحب آپ کیونکہ آپ کا جو جنون میں نے دیکھا ہے میں خاص طور پہ اس کو خراج تحسین پیش کرنا چاہتا ہوں تعلیم کے لحاظ سے بھی اور جو آپ کو یہ جنون ہے کہ پاکستان میں ہمارے جو جنگلات ہیں ان کو بچانے کے لیے میں اس لیے خاص طور پہ آپ کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں میں آپ سب کو ہمارے اسٹوڈنٹس جو سامنے ہیں میں آپ کو خراج تحسین اس لیے پیش کرتا ہوں کہ آپ سب نے کرونا وائرس سے جو ہم کہتے ہیں کہ ہم نے احتیاط کرنی ہے آپ سب نے یہ ماسک پہنے ہوئے ہیں تو مجھے بڑی خوشی ہوئی ہے دیکھ کے یہ اس لیے ضروری ہے کہ اللہ نے خاص کرم کیا ہمارے ملک پہ آپ اگر دنیا میں دیکھیں کرونا کی وائرس کی وجہ سے اور خاص طور پہ کرونا وائرس سے بچنے کے لیے جو لاک ڈاؤن ہے اس کی وجہ سے جو دنیا میں تباہی مچی ہے اللہ نے ہمارے ملک پہ خاص کرم کیا ہمارے لوگوں کے پاکستانی قوم کے لیے بھی یہ بڑی فخر کی بات ہے کہ انہوں نے بھی ایس او پیز کے اوپر عمل کیا اور آج ہم جو تباہی آنی چاہیے تھی جو آئی ہے دنیا میں کرونا وائرس کی وجہ سے پاکستان اس سے ابھی تک بچا ہوا ہے ہمارے حالات دنیا سے بہت بہتر ہیں ساتھ والا ہمارا ہمسایہ ہندوستان میں دیکھ رہا تھا اور مجھے بڑا افسوس ہوا دیکھ کے کہ وہاں ایک دن میں تقریباً 700 لوگوں کی فوتگیاں ہوئی ہیں اموات ہوئی ہیں کرونا کی وجہ سے اور اللہ کا شکر ہے کہ پاکستان میں یہ کرو نیچے آ رہی ہے تو میں اپنی قوم کو آج اس اوکیشن سے بھی کہنا چاہتا ہوں بہت ضروری ہے کہ جو قربانی کی عید اب آ رہی ہے اس میں ہم سب احتیاط کریں میں نے ایڈمنسٹریشن کو بڑے سختی سے کہا ہے کہ ایس او پیز کے اوپر عمل کرنا ہے ہم نے کہ اللہ نے اگر ہمارے پہ کرم کیا ہے تو ہم اس کا شکر ادا کریں ایس او پیز پہ عمل کر کے اور احتیاط کر کے کیونکہ اللہ کہتا ہے کہ میرے سے دعا تب مانگو پہلے خود کوشش کرو احتیاط کرو تو انشاءاللہ اگر ہم نے قربانی کی عید پہ احتیاط کی جو ہم نے پچھلی عید میں نہیں کی تھی تو انشاءاللہ ہم اس بہت بڑے امتحان سے نکل جائیں گے اب جو جس مقصد سے میں یہاں آیا ہوں دیکھیں یہ جو آپ سب طالب علم بیٹھے ہوئے ہیں آپ کو سمجھنا چاہیے کہ یہ آپ کے مستقبل کے لیے اب ہے ہمارے ملک میں بدقسمتی سے ہم نے کبھی پرواہ ہی نہیں کی جس طرح ہم نے اپنے جنگلات کو کاٹا جس طرح ہم نے آہستہ آہستہ جو اللہ نے نعمتیں بخشی تھیں پاکستان کو ان کی ہم نے قدر نہیں کی ہم نے جو فارسٹ کور جو جنگلات کا ہر ملک میں کور ہونا چاہیے پاکستان بدقسمتی سے وہ ملک ہے جس میں تقریباً دنیا میں سب سے کم جنگلات بچ گئے ہیں ہمارے جو انگریز کے زمانے کے بھی جنگل چھوڑے گئے تھے جس طرح کندیاں میاں والی میں ایک بہت بڑا جنگل تھا چھانگا مانگا ہم نے دیکھ بڑا جنگل تھا اور بھی چیچا وتنی بڑے بڑے جنگل تھے یہ آئے ہم نے آزادی کے بعد بجائے اور جنگلات پاکستان میں اگانے کے ہم نے ان جنگلات کو بھی صفایا کر دیا اور اس کا بہت نقصان ہوگا آگے جا کے اپنی قوم کو اگر ہم نے اپنے جنگلات مزید نہ اگائے اور جو ہمارے ہرے علاقے ہیں جن کو جو نیشنل پارکس ہیں ان کو مزید اور نہ بڑھایا تو سب سے پہلے تو میں یہ کہوں کہ پاکستان آزادی سے اب تک 30 نیشنل پارک تھی پاکستان میں آزادی سے اب تک
हमने अपने दौर में 9 नए नेशनल पार्क्स डिक्लेयर किए हैं, और सिर्फ नेशनल पार्क, और ये जरूरी आपके लिए समझना इसलिए कि नेशनल पार्क्स होते हैं जो हम अपने जंगलात को बचा लें, उधर फिर जानवर भी बच जाते हैं, उधर फिर मौका मिलता है हमें देखने का, टूरिज्म का, जाके देखने का, अपनी जो माहौलियात है उसका भी ध्यान रखने का, क्योंकि जो जंगलात हवा साफ करते हैं, और इसकी वजह से जो ग्लोबल वार्मिंग, दुनिया में जो मौसम गर्म हो रहा है, वो भी उससे भी बच जाते हैं जितने आप अपने मुल्क में दरख्त उगाएं। तो हमने सबसे पहले तो फैसला किया कि 9 मजीद नेशनल पार्क्स हमने डिक्लेयर कर दिए, तो और इंशाल्लाह इसको मजीद बढ़ाते रहेंगे। उसके बाद अब तक जो हमने फैसला किया था कि हमने पाकिस्तान में 10 अरब दरख्त उगाने हैं, अभी 2 साल तक हमने 30 करोड़ 10 दरख्त उगाए हैं, और 30 करोड़ दरख्त उगाते हुए हमने नर्सरीज बनाई हैं, यानी जब नए आप जंगलात उगाते हैं तो आपको दरख्तों की नर्सरीज चाहिए, तो अभी जो हमारी नर्सरीज में दरख्त हैं, इंशाल्लाह अगली जून तक पाकिस्तान में हम 1 अरब दरख्त उगा चुकेंगे। और क्योंकि हमारी नर्सरीज में और पौधे उगते जाएंगे, तो इंशाल्लाह जो हमारा टारगेट है उसके हम करीब पहुंच चुकेंगे अपने 5 साल में। मैं आप सब से आज अपनी जो पाकिस्तान के नौजवान हैं, जो हमारे फ्यूचर हैं, और आपका फ्यूचर एक हरा पाकिस्तान है, मैं आज आप सब से अपील करता हूं कि आपने दरख्तों को उगाना ही नहीं, पौधे लगाना सिर्फ नहीं, इनको बचाना भी है। इनके लिए हमने ख़ास तौर पे जो निगेबान, जंगलात को बचाने के लिए जो निगेबान, वो हमने अपॉइंट किए हैं, आई मीन जो अब कितने 300 अभी तक हमारे पास निगेबान इस इलाके के अंदर है, और इंशाल्लाह इसको 10 गुना बढ़ा रहे हैं, 300 से 3000 तक लेके जा रहे हैं। इनका काम होगा हमारे जंगलात को बचाना। आपको पता है कि हम जब सबसे आसान तरीका जंगल उगाने का ये है कि हम एक इलाके के अंदर जो छोटे पौधे, जब ये दरख्तों से जब गिरता है बीज और ये जो पौधे उगते हैं, तो सबसे आसान तरीका होता है उनको बचाना। उनको 3 तरह बचाना पड़ता है, एक आग से, छोटे पौधे मरते कैसे, बड़े दरख्त नहीं मरते आग से, छोटे पौधे मरते हैं, तो एक तो ये निगबान की जिम्मेदारी होगी इनको आग से बचाना। दूसरी जानवर, एक जानवर होता है जिसको से कहते हैं अंग्रेजी में, पॉक्यूपाइन कहते हैं, वो भी छोटे पौधे मार देता है, और फिर जब बकरियां आती हैं जंगल में तो वो भी छोटे पौधे खा जाती हैं, तो एक उनसे, जानवरों से बचाना है। और तीसरी चीज़ इंसानों से बचाना है, वो लोग जो कि जंगलात काटते हैं, जो लोग जिसको हम टिम्बर माफिया कहते हैं, जो पूरा एक माफिया होता है जो पैसे बनाता है दरख्त काट के, और जिन्होंने बड़ी तबाही मचाई है पाकिस्तान में, तीसरा उनसे बचाना है निगेबान में। तो इंशाल्लाह ये जो मैं अपनी आने वाली जो हमारी जो नई जनरेशन है, जो आप सब हैं, उनके अंदर अब ज़्यादा शऊर है अपने मुल्क को, अपने मुस्तकबिल बचाने के लिए, उनको ज़्यादा समझ है आपके कितनी ज़रूरत है एक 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 मुल्क को दरख्तों की, और वो चीज़ें समझ बैठे हैं जो हमारे, जब हम बड़े हो रहे थे हमें कोई नहीं बताता था, तो अब एक शऊर आ चुका है। और हमने ये फैसला किया है कि हर स्कूल के अंदर हफ्ते में 2 घंटे होंगे हर स्कूल के अंदर, जो सिर्फ उसका मकसद ये होगा कि बच्चों को मज़ीद और शऊर देना क्लीन और ग्रीन पाकिस्तान का, कैसे पौधे उगाने हैं, कैसे अपने मुल्क को साफ रखना है। हमारे ये याद रखें कि हमारे जो ईमान के अंदर, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि आधा ईमान सफाई है, और सफाई बदकिस्मती से अब हम मगरब में जाएं तो हमें वहां सफाई नजर आती है, वो मुल्क जो मुसलमान नहीं है
वहाँ सफाई ज़्यादा हमारे से। तो जो हमारा यूथ है, नौजवान है, हमारे तालिब इल्म है, इंशाल्लाह अभी से आपको तैयार करेंगे कि आपने इस मुल्क का ध्यान रखना है, आपने इस मुल्क के दरख्तों का ध्यान रखना है, आपने इस मुल्क को जब दरख्तों का ध्यान रखेंगे पोल्यूशन से बचाएंगे, जो जो माहौलियात तबाह हो रही हैं इसकी वजह से लाहौर के अंदर, क्योंकि हमने दरख्त काट दिए, हमने सोचा नहीं, अब लाहौर में जो माहौलियात इतनी बिगड़ चुकी है, पोल्यूशन इतनी ज़्यादा है कि लोगों की सेहत के ऊपर अब फ़र्क पड़ रहा है। और इसलिए नौजवानों को हम अभी से शऊर देना शुरू करेंगे कि कैसे उन्होंने शहरों को साफ रखना है, कैसे उन्होंने अपने जंगलात बचाने हैं, और फिर उससे आगे भी जाएंगे कैसे हमने अपना पानी साफ रखना है, क्योंकि पानी के अंदर भी हम सब कुछ गंद बला फेंक देते हैं जिसकी वजह से बीमारियां होती हैं, पानी पीने वाली गंदे पानी पीने की बीमारियां होती हैं। जो मैं आखिरी बात कहना चाहता हूँ वो कि मैंने सारी जगह अपने जितने भी पाकिस्तान में शहर हैं, मैंने ये अपने चीफ सेक्रेटरीज़ को कहा है कि हर शहर का मास्टर प्लान बनाया जाए। शहरों के मास्टर प्लान ही नहीं है, फैलते जा रहे हैं शहर, हरे इलाकों के अंदर शहर चले गए हैं, जो ज़मीन हमें चाहिए जिसके ऊपर अनाज उगे उधर शहर पहुंच चुके हैं, आगे जाके मसले पड़ेंगे हमें, हमारे मुल्क में खाने पीने की चीज़ों की कमी हो जाएगी, वो मुल्क जो दुनिया को खाना दे सकता है उधर कमी हो जाएगी, सिर्फ इसलिए कि हमने प्लानिंग नहीं की हुई शहरों की। शहर फैलते जा रहे हैं हमारे और वो हरे इलाके कम होते जा रहे हैं, इसका भी असर होगा ग्लोबल वार्मिंग पे भी और पोल्यूशन पे भी। तो इसके लिए मैंने सबको कहा, टाइम दिया हुआ है, अगले 2-3 महीने में हर शहर के मास्टर प्लान बन रहे हैं, उसके बाद हम फैसला करेंगे कि शहरों के इर्द गिर्द ग्रीन इलाके कौन से होंगे, उसके आगे हम शहर फैलने नहीं देंगे, और शहरों के अंदर भी जब हम शहरों को रोकेंगे तो तभी उन शहरों को हम साफ रख सकेंगे। जितने शहर फैल जाएंगे उतने हम कम उनको उनकी गंदगी उठा सकेंगे, पानी साफ रख सकेंगे, पानी सप्लाई कर सकेंगे। जितने शहर छोटे होंगे यानी जितने रोकेंगे हम शहर बड़े होने से, तो उसका भी पूरा हम प्लान कर रहे हैं, और इंशाल्लाह मुझे ये उम्मीद है कि हम अपने मुल्क को बचाएंगे। अल्लाह ने इसमें खूबसूरती दी है, अल्लाह ने नेमतें बख्शी हमारे मुल्क में, अल्लाह ने वो चीज़ें दी हैं जो शायद ही दुनिया में किसी मुल्क में हो। 12 मौसम है पाकिस्तान में, 12 मौसम है मुल्क में जो शायद ही किसी मुल्क के अंदर हो, यानी हम सब कुछ उगा सकते हैं इस मुल्क में, लेकिन हमें कदर करनी चाहिए, अल्लाह की नेमत है ये मुल्क, इसकी हमें कदर करनी चाहिए। और ये जब आप दरख्त अपने बचाते हैं तो अल्लाह की नेमतों की आप कदर करते हैं। मैं फिर से ब्रिगेडियर साहब आपको ताकीद करता हूँ, आप ज़बरदस्त काम कर रहे हैं, आप अपने बच्चों के अंदर ये शऊर पैदा कर रहे हैं कि कितनी अल्लाह की बड़ी नेमत है ये, जब अल्लाह हमें अच्छा मौसम देता है, दरख्त देता है। सारा पाकिस्तान रेगिस्तान ही हो सकता था, कई मुल्क हैं, आप मिडल ईस्ट में चले जाएँ वहाँ तो रेत ही है, वहाँ दुबई चले जाएँ वहाँ तो आपको दरख्त ही मुश्किल से नज़र आता है। तो हमारे मुल्क में तो अल्लाह ने सब कुछ दिया है, सिर्फ हमने अब उसकी कदर करनी है। बहुत बहुत शुक्रिया, पाकिस्तान पंजाब।